बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश उस शाम भी कुछ वैसी ही थी जैसी हमारी पहली मुलाकात की दिन थी। आसमान पर काले बादल छाए थे, सड़कों पर पानी की पतली परत चमक रही थी और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। फर्क बस इतना था कि उस दिन तुम मेरे साथ थीं और आज मैं अकेला था। मैं उसी पुराने चौराहे पर खड़ा था जहां कभी तुमने छाता मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, बारिश से डरते हो? मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया था, बारिश से नहीं, किसी अपने के दूर जाने से डरता हूं। तुमने उस वक्त मेरी बात पर हंस दिया था, शायद तुम्हें अंदाजा नहीं था कि कुछ साल बाद यही बात मेरी पूरी जिंदगी बन जाएगी। हमारी कहानी किसी फिल्म की तरह शुरू नहीं हुई थी, न कोई खास वादा था, न पहली नजर का इश्क। बस रोज एक ही बस स्टॉप पर मिलना, कभी मुस्कुरा देना, कभी नजरें चुरा लेना और कभी बिना कुछ कहे घंटों एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करना। तुम्हारा नाम आयरा था। तुम्हें बारिश बहुत पसंद थी। तुम कहती थी कि बारिश में इंसान अपने असली एहसासों से मिल पाता है। मुझे तब तुम्हारी ये बात समझ नहीं आती थी, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद मैंने जाना कि बारिश सच में इंसान के भीतर छुपे सारे दर्द बाहर ले आती है। एक दिन तुमने मुझसे पूछा था, अगर कभी मैं तुमसे दूर चली गई तो? मैंने बिना सोचे कहा था, तुम जाओगी ही क्यों? तुम कुछ देर चुप रही थी, फिर धीमे से बोली थी, हर मोहब्बत को उसका मुकम्मल घर नहीं मिलता। मैंने तुम्हारी बात को मजाक समझ लिया था। काश उस दिन तुम्हारी आंखों को पढ़ लिया होता। समय गुजरता गया, हमारी दोस्ती धीरे धीरे मोहब्बत में बदल गई। हम दोनों ने कभी खुलकर प्यार शब्द नहीं कहा, मगर हमारी खामोशियां सब कुछ कहती थीं। तुम्हारे फोन का इंतजार करना मेरी आदत बन गया था। तुम्हारा खाना खाया पूछना मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत बात लगता था, और जब तुम नाराज होती तो मैं घंटों तुम्हें मनाने की कोशिश करता। एक रात तुमने कहा, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। मैंने हंसते हुए कहा, कहो। तुमने कहा, अगर हालात हमारे खिलाफ हो जाएं तो? मैंने कहा, हम हालात बदल देंगे। तुम चुप हो गई। उस खामोशी में शायद पूरी कहानी छिपी थी। कुछ ही दिनों बाद तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैंने पूछा, तुम क्या चाहती हो? तुमने बहुत देर बाद कहा, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मेरी आंखों में उम्मीद आ गई। फिर तुमने कहा, लेकिन मैं अपने घर वालों को तोड़कर तुम्हें नहीं पा सकती। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि मोहब्बत हमेशा दो लोगों के चाहने से पूरी नहीं होती। मैंने तुम्हें रोकना चाहा कि हम कहीं दूर चले जाएंगे, नई जिंदगी शुरू करेंगे, दुनिया से लड़ लेंगे। तुमने मेरा हाथ
मुझे डर है कि मेरी वजह से तुम अपने लोगों से नफरत करने लगोगे। मैंने कहा तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूंगा। तुमने आंखों में आंसू ये जवाब दिया, जैसे मैं रहूंगी। फिर हमारी आखिरी मुलाकात कर दिन आया। बारिश हो रही थी। तुम वही नीला दुपट्टा पहने थी जिसे देखकर मैं हमेशा कहा करता था कि तुम पर आसमां बहुत खूबसूरत लगता है। तुमने मुझे एक छोटा सा खत दिया। मैंने पूछा इसमें क्या है? तुमने कहा जब मैं चली जाऊं तब पढ़ना। मैंने तुम्हें आखिरी बार गले लगाया। तुम बहुत देर तक रोती रही। मैं भी रोया। मगर मैंने अपने आंसू तुम्हारे सामने छुपा लिए। तुमने जाते जाते कहा बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश उस शाम भी कुछ वैसी ही थी जैसी हमारी पहली मुलाकात की दिन थी। आसमान पर काले बादल छाए थे, सड़कों पर पानी की पतली परत चमक रही थी और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। फर्क बस इतना था कि उस दिन तुम मेरे साथ थीं और आज मैं अकेला था। मैं उसी पुराने चौराहे पर खड़ा था जहां कभी तुमने छाता मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा था। बारिश से डरते हो? मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया था। बारिश से नहीं, किसी अपने के दूर जाने से डरता हूँ। तुमने उस वक्त मेरी बात पर हंस दिया था। शायद तुम्हें अंदाजा नहीं था कि कुछ साल बाद यही बात मेरी पूरी जिंदगी बन जाएगी। हमारी कहानी किसी फिल्म की तरह शुरू नहीं हुई थी। न कोई खास वादा था, न पहली नजर का इश्क। बस रोज एक ही बस स्टॉप पर मिलना, कभी मुस्कुरा देना, कभी नजरें चुरा लेना और कभी बिना कुछ कहे घंटों एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करना। तुम्हारा नाम आयरा था। तुम्हें बारिश बहुत पसंद थी। तुम कहती थी कि बारिश में इंसान अपने असली एहसासों से मिल पाता है। मुझे तब तुम्हारी ये बात समझ नहीं आती थी, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद मैंने जाना कि बारिश सच में इंसान के भीतर छुपे सारे दर्द बाहर ले आती है। एक दिन तुमने मुझसे पूछा था, अगर कभी मैं तुमसे दूर चली गई तो? मैंने बिना सोचे कहा था, तुम जाओगी ही क्यों? तुम कुछ देर चुप रही थी, फिर धीमे से बोली थी, हर मोहब्बत को उसका मुकम्मल घर नहीं मिलता। मैंने तुम्हारी बात को मजाक समझ लिया था। काश उस दिन तुम्हारी आंखों को पढ़ लिया होता। समय गुजरता गया, हमारी दोस्ती धीरे धीरे मोहब्बत में बदल गई। हम दोनों ने कभी खुलकर प्यार शब्द नहीं कहा, मगर हमारी खामोशियां सब कुछ कहती थीं। तुम्हारे फोन का इंतजार करना मेरी आदत बन गया था। तुम्हारा खाना खाया पूछना मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत बात लगता था, और जब तुम नाराज होती तो मैं घंटों तुम्हें मनाने की कोशिश करता। एक रात तुमने कहा, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। मैंने हंसते हुए कहा, कहो। तुमने कहा, अगर हालात हमारे
खिलाफ हो जाएं तो मैंने कहा हम हालात बदल देंगे। तुम चुप हो गई। उस खामोशी में शायद पूरी कहानी छिपी थी। कुछ ही दिनों बाद तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैंने पूछा तुम क्या चाहती हो? तुमने बहुत देर बाद कहा मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मेरी आंखों में उम्मीद आ गई। फिर तुमने कहा लेकिन मैं अपने घर वालों को तोड़कर तुम्हें नहीं पा सकती। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि मोहब्बत हमेशा दो लोगों के चाहने से पूरी नहीं होती। मैंने तुम्हें रोकना चाहा था कि हम कहीं दूर चले जाएंगे, नई जिंदगी शुरू करेंगे, दुनिया से लड़ लेंगे। तुमने मेरा हाथ पकड़ कर कहा मुझे तुम्हें खोने का डर नहीं है। मुझे डर है कि मेरी वजह से तुम अपने लोगों से नफरत करने लगोगे। मैंने कहा तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूंगा। तुमने आंखों में आंसू ये जवाब दिया जैसे मैं रहूंगी। फिर हमारी आखिरी मुलाकात कर दिन आया। बारिश हो रही थी। तुम वही नीला दुपट्टा पहने थी जिसे देखकर मैं हमेशा कहा करता था कि तुम पर आसमां बहुत खूबसूरत लगता है। तुमने मुझे एक छोटा सा खत दिया। मैंने पूछा इसमें क्या है? तुमने कहा जब मैं चली जाऊं तब पढ़ना। मैंने तुम्हें आखिरी बार गले लगाया। तुम बहुत देर तक रोती रही। मैं भी रोया। मगर मैंने अपने आंसू तुम्हारे सामने छुपा लिए। तुमने जाते जाते कहा बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश उस शाम भी कुछ वैसी ही थी जैसी हमारी पहली मुलाकात की दिन थी। आसमान पर काले बादल छाए थे, सड़कों पर पानी की पतली परत चमक रही थी और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। फर्क बस इतना था कि उस दिन तुम मेरे साथ थीं और आज मैं अकेला था। मैं उसी पुराने चौराहे पर खड़ा था जहां कभी तुमने छाता मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा था। बारिश से डरते हो? मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया था। बारिश से नहीं, किसी अपने के दूर जाने से डरता हूँ। तुमने उस वक्त मेरी बात पर हंस दिया था। शायद तुम्हें अंदाजा नहीं था कि कुछ साल बाद यही बात मेरी पूरी जिंदगी बन जाएगी। हमारी कहानी किसी फिल्म की तरह शुरू नहीं हुई थी। न कोई खास वादा था, न पहली नजर का इश्क। बस रोज एक ही बस स्टॉप पर मिलना, कभी मुस्कुरा देना, कभी नजरें चुरा लेना और कभी बिना कुछ कहे घंटों एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करना। तुम्हारा नाम आयरा था। तुम्हें बारिश बहुत पसंद थी। तुम कहती थी कि बारिश में इंसान अपने असली एहसासों से मिल पाता है। मुझे तब तुम्हारी ये बात समझ नहीं आती थी, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद मैंने जाना कि बारिश सच में इंसान के भीतर छुपे सारे दर्द बाहर ले आती है। एक दिन तुमने मुझसे पूछा था, अगर कभी मैं तुमसे दूर चली गई तो? मैंने बिना सोचे कहा था, तुम जाओगी ही क्यों? तुम कुछ देर चुप रही थी, फिर भी
कभी खुलकर प्यार शब्द नहीं कहा, मगर हमारी खामोशियां सब कुछ कहती थीं। तुम्हारे फोन का इंतजार करना मेरी आदत बन गया था। तुम्हारा खाना खाया पूछना मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत बात लगता था, और जब तुम नाराज होती तो मैं घंटों तुम्हें मनाने की कोशिश करता। एक रात तुमने कहा मुझे तुमसे एक बात कहनी है। मैंने हंसते हुए कहा कहो। तुमने कहा अगर हालात हमारे खिलाफ हो जाएं तो मैंने कहा हम हालात बदल देंगे। तुम चुप हो गई। उस खामोशी में शायद पूरी कहानी छिपी थी। कुछ ही दिनों बाद तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैंने पूछा तुम क्या चाहती हो? तुमने बहुत देर बाद कहा मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मेरी आंखों में उम्मीद आ गई। फिर तुमने कहा लेकिन मैं अपने घर वालों को तोड़कर तुम्हें नहीं पा सकती। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि मोहब्बत हमेशा दो लोगों के चाहने से पूरी नहीं होती। मैंने तुम्हें रोकना चाहा कि हम कहीं दूर चले जाएंगे, नई जिंदगी शुरू करेंगे, दुनिया से लड़ लेंगे। तुमने मेरा हाथ पकड़ कर कहा मुझे तुम्हें खोने का डर नहीं है। मुझे डर है कि मेरी वजह से तुम अपने लोगों से नफरत करने लगोगे। मैंने कहा तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूंगा। तुमने आंखों में आंसू ये जवाब दिया जैसे मैं रहूंगी। फिर हमारी आखिरी मुलाकात का दिन आया। बारिश हो रही थी। तुम वही नीला दुपट्टा पहने थी जिसे देखकर मैं हमेशा कहा करता था कि तुम पर आसमां बहुत खूबसूरत लगता है। तुमने मुझे एक छोटा सा खत दिया। मैंने पूछा इसमें क्या है? तुमने कहा जब मैं चली जाऊं तब पढ़ना। मैंने तुम्हें आखिरी बार गले लगाया। तुम बहुत देर तक रोती रही। मैं भी रोया, मगर मैंने अपने आंसू तुम्हारे सामने छुपा लिए। तुमने जाते जाते कहा बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश उस शाम भी कुछ वैसी ही थी जैसी हमारी पहली मुलाकात की दिन थी। आसमान पर काले बादल छाए थे, सड़कों पर पानी की पतली परत चमक रही थी और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। फर्क बस इतना था कि उस दिन तुम मेरे साथ थीं और आज मैं अकेला था। मैं उसी पुराने चौराहे पर खड़ा था जहां कभी तुमने छाता मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा था। बारिश से डरते हो? मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया था, बारिश से नहीं, किसी अपने के दूर जाने से डरता हूँ। तुमने उस वक्त मेरी बात पर हंस दिया था। शायद तुम्हें अंदाजा नहीं था कि कुछ साल बाद यही बात मेरी पूरी जिंदगी बन जाएगी। हमारी कहानी किसी फिल्म की तरह शुरू नहीं हुई थी। न कोई खास वादा था, न पहली नजर का इश्क। बस रोज एक ही बस स्टॉप
पर मिलना, कभी मुस्कुरा देना, कभी नजरें चुरा लेना और कभी बिना कुछ कहे घंटों एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करना। तुम्हारा नाम आयरा था। तुम्हें बारिश बहुत पसंद थी। तुम कहती थी कि बारिश में इंसान अपने असली एहसासों से मिल पाता है। मुझे तब तुम्हारी ये बात समझ नहीं आती थी, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद मैंने जाना कि बारिश सच में इंसान के भीतर छुपे सारे दर्द बाहर ले आती है। एक दिन तुमने मुझसे पूछा था, अगर कभी मैं तुमसे दूर चली गई तो मैंने बिना सोचे कहा था, तुम जाओगी ही क्यों? तुम कुछ देर चुप रही थी, फिर धीमे से बोली थी, हर मोहब्बत को उसका मुकम्मल घर नहीं मिलता। मैंने तुम्हारी बात को मजाक समझ लिया था। काश उस दिन तुम्हारी आंखों को पढ़ लिया होता। समय गुजरता गया, हमारी दोस्ती धीरे धीरे मोहब्बत में बदल गई। हम दोनों ने कभी खुलकर प्यार शब्द नहीं कहा, मगर हमारी खामोशियां सब कुछ कहती थीं। तुम्हारे फोन का इंतजार करना मेरी आदत बन गया था। तुम्हारा खाना खाया पूछना मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत बात लगता था, और जब तुम नाराज होती तो मैं घंटों तुम्हें मनाने की कोशिश करता। एक रात तुमने कहा, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। मैंने हंसते हुए कहा, कहो। तुमने कहा, अगर हालात हमारे खिलाफ हो जाएं तो मैंने कहा, हम हालात बदल देंगे। तुम चुप हो गई। उस खामोशी में शायद पूरी कहानी छिपी थी। कुछ ही दिनों बाद तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैंने पूछा, तुम क्या चाहती हो? तुमने बहुत देर बाद कहा, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मेरी आंखों में उम्मीद आ गई। फिर तुमने कहा, लेकिन मैं अपने घर वालों को तोड़कर तुम्हें नहीं पा सकती। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि मोहब्बत हमेशा दो लोगों के चाहने से पूरी नहीं होती। मैंने तुम्हें रोकना चाहा था कि हम कहीं दूर चले जाएंगे, नई जिंदगी शुरू करेंगे, दुनिया से लड़ लेंगे। तुमने मेरा हाथ पकड़ कर कहा, मुझे तुम्हें खोने का डर नहीं है। मुझे डर है कि मेरी वजह से तुम अपने लोगों से नफरत करने लगोगे। मैंने कहा, तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूंगा? तुमने आंखों में आंसू ये जवाब दिया, जैसे मैं रहूंगी। फिर हमारी आखिरी मुलाकात कर दिन आया। बारिश हो रही थी। तुम वही नीला दुपट्टा पहने थी, जिसे देखकर मैं हमेशा कहा करता था कि तुम पर आसमां बहुत खूबसूरत लगता है। तुमने मुझे एक छोटा सा खत दिया, मैंने पूछा, इसमें क्या है? तुमने कहा, जब मैं चली जाऊं तब पढ़ना। मैंने तुम्हें आखिरी बार गले लगाया। तुम बहुत देर तक रोती रही, मैं भी रोया, मगर मैंने अपने आंसू तुम्हारे सामने छुपा लिए। तुमने जाते जाते कहा, बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश उस शाम भी कुछ वैसी ही थी जैसी हमारी पहली मुलाकात की दिन थी। आसमान पर काले बादल छाए थे,
सड़कों पर पानी की पतली परत चमक रही थी और हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी। फर्क बस इतना था कि उस दिन तुम मेरे साथ थीं और आज मैं अकेला था। मैं उसी पुराने चौराहे पर खड़ा था जहां कभी तुमने छाता मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, बारिश से डरते हो? मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया था, बारिश से नहीं, किसी अपने के दूर जाने से डरता हूं। तुमने उस वक्त मेरी बात पर हंस दिया था, शायद तुम्हें अंदाजा नहीं था कि कुछ साल बाद यही बात मेरी पूरी जिंदगी बन जाएगी। हमारी कहानी किसी फिल्म की तरह शुरू नहीं हुई थी, न कोई खास वादा था, न पहली नजर का इश्क। बस रोज एक ही बस स्टॉप पर मिलना, कभी मुस्कुरा देना, कभी नजरें चुरा लेना और कभी बिना कुछ कहे घंटों एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करना। तुम्हारा नाम आयरा था। तुम्हें बारिश बहुत पसंद थी। तुम कहती थी कि बारिश में इंसान अपने असली एहसासों से मिल पाता है। मुझे तब तुम्हारी ये बात समझ नहीं आती थी, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद मैंने जाना कि बारिश सच में इंसान के भीतर छुपे सारे दर्द बाहर ले आती है। एक दिन तुमने मुझसे पूछा था, अगर कभी मैं तुमसे दूर चली गई तो? मैंने बिना सोचे कहा था, तुम जाओगी ही क्यों? तुम कुछ देर चुप रही थी, फिर धीमे से बोली थी, हर मोहब्बत को उसका मुकम्मल घर नहीं मिलता। मैंने तुम्हारी बात को मजाक समझ लिया था। काश उस दिन तुम्हारी आंखों को पढ़ लिया होता। समय गुजरता गया, हमारी दोस्ती धीरे धीरे मोहब्बत में बदल गई। हम दोनों ने कभी खुलकर प्यार शब्द नहीं कहा, मगर हमारी खामोशियां सब कुछ कहती थीं। तुम्हारे फोन का इंतजार करना मेरी आदत बन गया था। तुम्हारा खाना खाया पूछना मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत बात लगता था, और जब तुम नाराज होती तो मैं घंटों तुम्हें मनाने की कोशिश करता। एक रात तुमने कहा, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। मैंने हंसते हुए कहा, कहो। तुमने कहा, अगर हालात हमारे खिलाफ हो जाएं तो? मैंने कहा, हम हालात बदल देंगे। तुम चुप हो गई। उस खामोशी में शायद पूरी कहानी छिपी थी। कुछ ही दिनों बाद तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैंने पूछा, तुम क्या चाहती हो? तुमने बहुत देर बाद कहा, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। मेरी आंखों में उम्मीद आ गई। फिर तुमने कहा, लेकिन मैं अपने घर वालों को तोड़कर तुम्हें नहीं पा सकती।